चलो बनाते हैं परफेक्ट चिल्ली चीज़ टोस्ट। Det minute, set, 15 minute, do serving. सामग्री 4 सुपारी हरी मिर्च बारीक करी, हैनाथून मध्यम लाल शिमला मिर्च, 2 लहसुन की कलियां, 2 बड़े चम्मच हरा धनिया, 1 बड़ा चम्मच मक्खन, 1 कप प्रोसेस्ड चीज़ और 4 ब्रेड स्लाइस। तरीका: बाउल में मिर्च, शिमला, लहसुन, धनिया, मक्खन और चीज़ डालकर अच्छी तरह मिलाओ। क्रीमी मिश्रण बन जाएगा। तवा मध्यम आंच पर गर्म करो। ब्रेड को एक तरफ हल्का सुनहरा होने तक सेक लो। अब उसे तवे से निकालो, उस सिकी हुई तरफ चीज़ मिश्रण मोटा फैलाओ। ब्रेड को वापस रखो, इस बार बिना सिकी हुई तरफ नीचे। पैन ढककर 3+ मिनट पकाओ जब तक चीज़ पूरी तरह पिघलकर फैलने लगे। त्रिकोण काटो और टमाटर केचप डिप के साथ परोसें। टिप: कम तीखा, मिर्च कम, ज़्यादा चीज़ी, थोड़ा मोज़रेला भी। चाय के साथ, बच्चों के टिफ़िन या झटपट नाश्ते में इसका स्वाद खूब जमता है।